हम है ये तो हर जरूरत यहाँ ना है रे। तुम जाओ यहाँ से। बाबू 20 साल पहले तुमसे ज्यादा जरूरी हम थे। सब मेरा पानी पीता था। मेरा नाम ही था मटका। सोच लो तुम। बाबू अब दुनिया चेंज हो चुका है। आप सबको चाहिए फ्रिज का पानी, कूल ठंडा। अरे तुम ज्यादा बोलेगा ये तुमको फाड़ फोड़ के फेंक देंगे। रुको तुमको बताते हैं। भैया, ठाकुर भैया। क्या तुम दोनों लड़ाई कर रहा है?